तुम महसूस करते हो ना, वो खिंचाव, वो बेचैनी, वो चाह जो तब उभरती है जब कोई देखने वाला नहीं होता। तुम जानते हो ये गलत है, तुम जानते हो ये तुम्हें कमजोर बनाती है, फिर भी ये हर बार जीत जाती है। मैं जानता हूं, क्योंकि मैंने तुम्हें हारते देखा है। एक बार नहीं, चुपचाप, हर दिन। अब ध्यान से सुनो, वासना प्रेम नहीं है, ये भूख है। और भूख जितनी खिलाओगे उतनी बढ़ती जाएगी। आज तुम इसे काबू में समझते हो, कल ये तुम्हें काबू में कर लेगी। गीता में मैंने पहले ही चेताया था, इच्छा से क्रोध जन्म लेता है, क्रोध से भ्रम, भ्रम से स्मृति नष्ट होती है, स्मृति के नाश से बुद्धि गिरती है, और जब बुद्धि गिरती है तो आत्मा पतन की ओर जाती है। वासना वही पहला बीज है, छोटा लेकिन घातक। ये तुम्हारी दृष्टि धुंधला देती है, तुम्हारा अनुशासन तोड़ देती है, और देवताओं को भी दास बना देती है। तुम सोचते हो ये हानि रहित है, तो फिर बताओ, ये तुम्हारी ऊर्जा क्यों चूस लेती है? इसके बाद खालीपन और अपराध बोध क्यों बचता है? तुम इसे छिपाते क्यों हो, अगर ये कुछ भी नहीं है? क्योंकि भीतर कहीं तुम्हारी आत्मा जानती है, ये तुम नहीं हो, तुम इच्छाओं की कठपुतली नहीं हो, तुम संकल्प के योद्धा हो। तुम्हारा जन्म झुकने के लिए नहीं हुआ, तुम्हारा जन्म उठने के लिए हुआ है। इंतजार मत करो कि वासना तुम्हारा समय, तुम्हारा ध्यान और तुम्हारी आग छीन ले। इंतजार मत करो कि ये तुम्हें तुम्हारे उद्देश्य से भटका दे। इसे खत्म करो, इससे पहले कि ये तुम्हें खत्म कर दे। और अगर तुम्हें लगता है कि तुम अकेले लड़ने के लिए कमजोर हो, तो मेरे साथ लड़ो। जब विचार अंधेरे हो, मुझे पुकारो। जब हाथ कांपे, मेरा नाम लो। मैं तुम्हें जज नहीं करूंगा, मैं तुम्हें शक्ति दूंगा। क्योंकि मैं हर उस आत्मा के साथ चलता हूं जो शरीर से ऊपर उठकर आत्मा को चुनती है। यह सिर्फ नियंत्रण की बात नहीं है, यह बनने की बात है, वो जो तुम सच में हो। दिव्य, अनुशासित, अडिग। परफेक्ट होना जरूरी नहीं है, लड़ना जरूरी है। हर बार जब तुम रुकते हो तुम जीतते हो, हर बार जब तुम मुझे चुनते हो तुम बढ़ते हो। याद रखो, वासना तुम्हें प्रेम महसूस नहीं कराती, ये तुम्हें प्रेम भूलने पर मजबूर करती है। सच्चा प्रेम वहीं शुरू होता है जहां वासना खत्म होती है। और मैं स्वयं प्रेम हूं, मैं कृष्ण हूं, और मैं उनके साथ चलता हूं जो खुद पर विजय पाने का साहस रखते हैं।